मेरी तरह अगर आपको भी वेदर चेंज होते ही सर्दी जुकाम हो जाता है, देन आज ही आपको ये कफ रेसिपी ट्राई करनी चाहिए। ये है मेरा 2 इंग्रेडिएंट कफ ड्रॉप। इसके लिए आपको सिर्फ एक अदरक और गुड़ चाहिए। सबसे पहले अदरक को छील के ग्रेट करके इसका जूस निकाल लें। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। एक पैन में अदरक के जूस और गुड़ को धीमी आंच पर पकाना है, करीबन 10 से 12 मिनट के लिए। इस तरीके से जब ये बबल होने लगे तो इसे एक बार पानी में टेस्ट करें। पानी में डालने से ये बिल्कुल कैंडी की तरह सेट हो जाना चाहिए। अगर ये इस तरीके से टूट नहीं रहा हो तो थोड़ी देर के लिए और पकाएं। किसी भी शेप में आप इसे सेट कर सकते हैं। कफ से रिलीफ के लिए आज ही इसे ट्राई करें एंड एंजॉय।